हेलो गाइज, हम लोग एक वॉशिंग मशीन के काम पे आए हुए हैं। हेलो यहाँ पे वाटर आउटलेट ये वाला ख़राब था, इसको खोल के हम इसका बल्ब चेंज कर दिए हैं। ये लाइव है सर। इस तीनों को हम लोग बदल दिए हैं, जा रहे हैं इसको सेट करके चालू करने। एक ऊपर में होगा।